हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको देने वाली हूँ हमारी शिप के रिक्रिएशन रूम और ऑफिसर्स मेस रूम का टूर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ऑफिसर्स पैंट्री और ऑफिसर्स रिक्रिएशन रूम का टूर। तो जैसे ही हम ऑफिसर्स पैंट्री में घुसते हैं, ये है उसका एंट्रेंस। आप देख सकते हैं ऑफिसर्स पैंट्री यहाँ पे लिखा हुआ है। ये बी डेक पर ही है जिस पर हमारा केबिन है। तो जैसे ही हम घुसते हैं, सामने ही लगा हुआ है सबसे पहले एक फायर एक्सटिंग्विशर, जो कि इन केस अगर कभी इमरजेंसी होती है तो उसको यूज़ करके आग बुझाई जाती है। अब ऊपर अगर आप देखेंगे तो गार्बेज मैनेजमेंट प्लान लगा हुआ है। कौन सा गार्बेज ऐसा है जो हम सी में फेंक सकते हैं, जो मरीन लाइफ के लिए हार्मफुल नहीं है, दैट इज़ ओनली फूड वेस्ट। तो वो ही हम सिर्फ पानी में फेंक सकते हैं, वो भी एक स्पेसिफिक अमाउंट। उसके अलावा हम कुछ भी पानी में नहीं फेंकते हैं, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो जानवर उसमें रह रहे हैं, जो पेड़ पौधे, उन सब के लिए हानिकारक है। यहाँ हमारा खाना रखा जाता है, जो खाना गर्म रहता है। यहाँ आप देख सकते हैं कप, कटोरी, प्लेट्स, ऊपर कप्स टंगे हुए थे, वो सब। तो ये हमारा सिंक है। देन उसके बाद यहाँ पे खाना रखा जाता है। अभी आप देखेंगे तो चाय की कितनी रखी हुई है, क्योंकि यहाँ पे मैंने ये जो वीडियो है ये 4 बजे के अराउंड शूट की थी, जो कि चाय का टाइम होता है इवनिंग के 4 o'clock। तो ये एक फ्रिज रखा हुआ है। इस फ्रिज में अभी एज सच कुछ नहीं है। हमें एक्चुअली 11 o'clock इन द मॉर्निंग हमें नींबू पानी या किसी दिन टैंग या रूअफ़ज़ा मिलता है, तो जनरली वो इसमें रखा जाता है। और लंच के टाइम पे सैलड वैलड काट के वो पहले से यहाँ पे तैयारी करके रखते हैं। तो अगर आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पे ब्रेकफास्ट सीरियल्स अलग अलग रखे हुए हैं। चोकोज़ केलॉग्स चोकोज़ रखे हुए हैं, कॉर्नफ्लेक्स रखे हुए हैं, म्यूसली रखी हुई है। तो अगर हम ब्रेकफास्ट के साथ ये सब लेना चाहें तो ले सकते हैं दूध के साथ। बाकी ये ऊपर एक्स्ट्रा सामान रखा हुआ है, इन केस अगर टेबल पे जो सामान रखा है वो कभी ख़त्म हो जाता है। अब हम एंटर करते हैं मेन हमारे डाइनिंग एरिया में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 2 टेबल्स लगी हुई हैं। ये टॉप 4 रैंक्स की है, जिन पे प्लेट्स रखी हुई हैं ऑलरेडी। और ये है बाकी सब लोगों के लिए, जितने भी बाकी सब ऑफिसर्स हैं उनके लिए। यहाँ पे कुछ ट्रेनिंग मैनुअल्स रखे हुए हैं और फायर सेफ्टी ऑपरेशन के। उसके अलावा यहाँ पे और बहुत सारी, आई एम नॉट श्योर व्हाट आर दीज, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह पेस्ट किए गए हैं। बहुत इंपॉर्टेंट बात लिखी है यहाँ पे, प्लीज़ डू नॉट वेस्ट फूड। बहुत ज़रूरी है, आपको जितना खाना है आप उतना ही खाना अपनी प्लेट में डालें, क्योंकि बहुत वेस्ट जाता है और वो फेंकना पड़ता है। तो दैट इज़ नॉट अ वेरी गुड थिंग टू डू। यहाँ पे बाकी टोस्टर रखा है, ओवन रखा है, अगर आपको गर्म करना है, माइक्रोवेव रखा है सॉरी, तो आपको गर्म करके कभी चाय गर्म करनी है या खाना गर्म करना है तो आप गर्म करके यहाँ पे खा सकते हैं। तो अब नेक्स्ट है, यहाँ पे एक और फायर एक्सटिंग्विशर रखा है। ये एक फ्रिज रखा है। इसके अंदर अगर आप देखेंगे खोल के, मैं आपको खोल के दिखाती हूँ, तो इसके अंदर रखे हैं ब्रेड और बटर, और पानी ठंडा करने के लिए उन्होंने रखा हुआ है। तो ब्रेड बटर हमारे लिए हमेशा 24 आवर्स अवेलेबल रहता है। अगर आपको कभी भूख लगी है, नाइट ड्यूटी पे हैं आप, तो आप ब्रेड बटर टोस्टर में टोस्ट करके ब्रेड बटर लगा के, जैम लगा के, वॉट एवर यू लाइक, आप खा सकते हैं। तो अब ये देखिए, ये टेबल है बाकी ऑफिसर्स के लिए, टॉप 4 रैंक्स को छोड़ के, यानी कि कैडेट्स, 3rd ऑफिसर, 2nd ऑफिसर, इंजन डिपार्टमेंट के कैडेट्स, और 3rd इंजीनियर, 4th इंजीनियर, उनके लिए है। तो अब ये इस टेबल पे बहुत सारा सामान रखा हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हैं चीनी रखी है, ग्रीन चिली पिकल रखा हुआ है, मैंगो पिकल रखा है, देन ब्लैक पेपर रखा हुआ है, देन इफ यूल सी ब्लैक टेबल सॉल्ट रखा है, और ब्लैक सॉल्ट भी रखा हुआ है। ये ब्लैक सॉल्ट रखा हुआ है, और ये आई थिंक किसी ने खुला छोड़ दिया। ये जैम की बॉटल है, जैम रखा आउट का। और बाकी ये हनी है, हनी दूध में डाल के लोग खाते हैं, पीते हैं सॉरी। देन उसके बाद ये एक गार्लिक पिकल रखा हुआ है, और ये सॉस रखा हुआ है, टिश्यूज़ रखे हुए हैं। बाकी अपनी खाने वाली प्लेस को क्लीन रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पे लिखा भी गया है कि अगर आप बॉयलर सूट, गंदे बॉयलर सूट पहन के और गंदी चप्पल पहन के यहाँ पे ना आएँ, अगर आप खाने आ रहे हैं तो आप अच्छे और साफ़ कपड़े पहन के ही आएँ। तो जनरली ऑफिसर्स एक वाइट बॉयलर सूट है, वही पहन के जनरली खाना खाने के लिए आते हैं। आप पूरे दिन में आपने किसी में भी काम किया हो, लेकिन अगर आप डिनर टेबल पे आ रहे हैं तो इट शुड बी क्लीन वाइट बॉयलर सूट।
देन ये हमारी वाली टेबल है जिस पे हम बैठ के खाना खाते हैं। तो ये ऑलरेडी लगी लगाई रहती है क्योंकि हमें जो खाना है वो जो यहाँ का जीएस है वो सर्व करते हैं। तो वही तो यहाँ पे इसीलिए सब कुछ प्लेट्स और ग्लासेस और फोक्स एंड स्पून सब और नाइफ़ रखा रहता है। ये फ़ैन है, बाकी पीछे भी एक बोर्ड है जिस पे कुछ नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स विच आर रिक्वायर्ड टू बी रेड बाय द पीपल, वो सब लगे हुए हैं। तो ये ओवरऑल पूरा लुक है। 2 टेबल्स हैं जिन पे सब लोग आ जाते हैं क्योंकि इतने ज़्यादा लोग नहीं हैं। टोटल 28 क्रू है जिसमें से बाकी टोटल 28 लोग हैं शिप पे, तो जिसमें से क्रू भी है। तो ये तो सिर्फ ऑफिसर्स वाली पेंट्री है, क्रू की पेंट्री नीचे है। तो वो लोग अपना खाना खुद लेते हैं और ख़ुद उनको प्लेट्स अपनी धोनी होती है, बल्कि हम लोग अपना प्लेट्स वॉश नहीं करते। हमारे लिए मतलब ऑफिसर्स का जो प्लेट्स है वो जीएस वॉश करते हैं। तो अब हम एंटर करते हैं यहाँ पे रिक्रिएशन रूम में। उसी से अटैच एक रिक्रिएशन रूम है, इसको इन्होंने नाम ऑफिसर्स लाउंज भी दिया हुआ है। ये कैरम बोर्ड रखा हुआ है, आप देख सकते हैं कैरम बोर्ड की टेबल है। ये यहाँ पे इसमें गिट्टियाँ होनी चाहिए थी, आई एम नॉट श्योर वो कहाँ चली गई हैं अभी, बट ये बाकी यहाँ पे चेयर्स और सोफेज़ रखे हुए हैं। तो जनरली जब जो होता है पोर्ट पे जब हम जाते हैं तो जो कस्टम्स वाले आते हैं हर पोर्ट पे क्लियरेंस देने के लिए, तो वो लोग यहाँ पे आके बैठते हैं या फिर मास्टर्स केबिन में बैठते हैं। यहाँ टीवी भी लगा हुआ है, तो अगर हमारी कोई छोटी मोटी बर्थडे पार्टीज़ होती हैं या कोई मीटिंग्स होती हैं शिप पे, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे ऑफिसर्स लाउंज में या क्रू लाउंज में की जाती है। किसी भी चीज़ की ब्रीफिंग होती है तो वो यहाँ दी जाती है। तो ये पूरा ओवरऑल व्यू है, आप देख सकते हैं। सोफ़े लगे हुए हैं, टीवी है, टेबल है और कैरम बोर्ड है। बाकी सारी एसेसरीज़ दूसरे उसमें है, टेबल टेनिस और ये सारी चीज़ें। तो ये है इसका एग्ज़िट जो कि मेरे बिल्कुल केबिन के पास में खुलता है, बी डेक पे ही। तो ये है हमारा केबिन जो मैंने उस दिन आपको टूर दिया था। तो ये था हमारा पूरा टूर ऑफिसर्स मेस रूम और ऑफिसर्स रिक्रिएशन रूम का। अगर आप ऐसे ही वीडियोस देखना चाहते हैं और तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए।